देखो ये कल जो मोटर बनाए थे तो उसमें खड़खड़ की आवाज आ रही थी, अब ये खड़खड़ की आवाज नहीं है। देखो कल जो है बिल्कुल आवाज आ रही थी, इसमें मैग्नेट डिस्चार्ज था और इसकी कॉइल की जो तार है वो थोड़ी सी इधर उधर टच हो रही थी, उसके कारण से हो रहा था। मतलब मैग्नेट चार्ज कर दिया हूँ और बैरिंग चेंज कर दिया हूँ तो ओके हो गया ये देखो। ओके, थैंक यू।